क्या आपने सुना है स्टॉर्क पक्षी के बारे में? स्टॉर्क वो बड़ी और खूबसूरत चिड़िया जिसे कई संस्कृतियों में अच्छा भाग्य और नए जीवन का प्रतीक माना जाता है। स्टॉर्क की लंबी टांगें और पंख उसे आसानी से लंबी उड़ान भरने में मदद करते हैं। इनका पंखों का फैलाव 3 मीटर तक हो सकता है। कई स्टॉर्क प्रजातियां प्रवासी होती हैं जो हजारों किलोमीटर दूर अफ्रीका से यूरोप तक यात्रा करती हैं। स्टॉर्क बड़े बड़े घोंसले बनाते हैं और अक्सर हर साल एक ही जगह लौटते हैं। इनके घोंसले 2 मीटर तक बड़े हो सकते हैं। ये मांसाहारी होते हैं, मछली, मेंढक, छोटे जानवर और यहाँ तक कि दूसरे पक्षियों को भी खाते हैं। स्टॉर्क आमतौर पर जीवन भर के लिए एक साथी चुनते हैं और अपने रिश्ते को मजबूत करने के लिए दिलचस्प नृत्य और चोंच बजाने वाली आवाजें करते हैं। मजेदार बात यह है कि स्टॉर्क ज्यादा आवाज नहीं करते, वो चोंच बजाने से ही एक दूसरे से बात करते हैं। अब आपसे विकास का दिखाएं।